हेलो गाइस, ये देखिए माइकल को मैं टहलाने ले आई हूँ। वॉकिंग करने आया है, थोड़ा सा टहल लेगा। 5:30 बज रहे। जाओ जल्दी जाओ माइकल, जाओ। ये माइकल कैसे मेरा पानी पीता है, ये इसको नल से ही पानी पीना पसंद है। ये बाबूराव का स्टाइल है। जिम आ चुकी हूँ। अब जैसा कि बताया था, मैंने थोड़ा सा वर्कआउट करना स्टार्ट किया है। देखती हूँ कुछ रिस्पांस मिलता है कि नहीं। बाकी जैसा भी होगा मैं आप लोगों के साथ बनी हुई हूँ वीडियो में, तो आप लोगों को बताती रहूँगी। तो अब मैं जा रही हूँ एक्सरसाइज के लिए। बज चुके हैं, अब मैं जा रही हूँ घर। तो खाना पीना हो चुका है, अब मैं जा रही हूँ सोने। आप लोग भी अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और साथ साथ मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट करते रहिए। राधे राधे।